हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो हम इस एलईडी टीवी का साउंड प्रॉब्लम का सलूशन निकालेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 100 वॉल्यूम कर चुका हूँ और कोई भी यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप इसका साउंड ठीक कर सकते हो। आप भी घर पर आसानी से कर सकते हो। तो बेसिकली एलईडी टीवी का साउंड प्रॉब्लम का जो सिंपल दो तरीका है, एक तो इसका स्पीकर ख़राब हो चुका है या तो इसका साउंड आईसी ख़राब हो चुका है। तो ये दोनों में से एक चीज़ खराब होगा तो आपका स्पीकर नहीं चलेगा। तो चलिए देखते हैं इस केस में हमारा क्या चीज़ खराब हुआ है। वैसे एक काफ़ी चीप प्राइस का एलईडी है, तो इसका बहुत ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ पे स्पीकर वगैरह या फिर आईसी वगैरह ख़राब हो गया हो। तो पहले देख लेते हैं क्या ख़राब हुआ है। तो ये 17 इंच का एक एलईडी टीवी है और अच्छे से मैं इसको खोल लेता हूँ। तो नीचे में आप एकदम से साफ रखिए, क्योंकि एलईडी का जो फॉन्ट है वो काफ़ी नाजुक होता है। तो मैंने इसको खोला और यहाँ पे मैंने पावर ऑन करूँगा और देखूँगा यहाँ पे क्या चीज़ हुआ है। तो पहले हम स्पीकर को चेक करेंगे, क्योंकि स्पीकर जाने का ज़्यादा चांसेस होता है और काफ़ी यहाँ पे हल्का स्पीकर है। और क्योंकि ये इतना हल्का है और इसका साउंड आप अगर घर पर सुनोगे तो मोस्टली आपको बहुत ज़्यादा साउंड पे सुनना होता है। और यहाँ पे स्पीकर ख़राब है, मेरे को जो लग रहा है ये स्पीकर ख़राब है, क्योंकि मीटर से नापने पर यहाँ पे थोड़ा सा शॉर्ट होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे 700 से ऊपर वैल्यू दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये दोनों स्पीकर ख़राब है, बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो मैं पहले इस स्पीकर को भी देख लेता हूँ कि इसका क्या हाल है। तो मैंने जैसे ही मीटर से नापा, यहाँ पे इसका भी हालत एक ही है। तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ पे सिर्फ स्पीकर ख़राब हुआ है, ना कि आईसी। तो स्पीकर को चेंज कर देंगे तो हमारा काम हो जाएगा। तो ठीक है, स्पीकर को कंफर्म करने के लिए मैं फिर से खोल कर एक बार टेस्ट करूँगा, क्योंकि यहाँ पे आईसी से यहाँ पे कनेक्शन है, तो इससे आपका वैल्यू सही से नहीं आता, जो भी वैल्यू दिखाता वो सही नहीं होता। तो चलिए मैं यहाँ पे फिर से टेस्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे कोई भी वैल्यू नहीं दिखा रहा है, ओवरलोड दिखा रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पे जो स्पीकर है वो ख़राब हो चुका है। तो मैं सिंपली एक टेस्ट करने के लिए यहाँ पे एक 4 इंच का स्पीकर ले आया हूँ और इससे हम इसका साउंड टेस्ट कर लेंगे। अगर हम नया स्पीकर लगाएंगे तो आसानी से वो लग सके और एकदम से वो ठीक हो सके, क्योंकि मैं आईसी वगैरह तो अभी कॉन्फर्म नहीं हूँ। अगर हम इस स्पीकर को लगाएंगे तो साउंड अगर आ गया तो बहुत ज़्यादा, तो हमारा आईसी ठीक रहेगा। तो देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या चीज़ खराब हुआ है। तो चलिए यहाँ पे मैंने जैसे ही वीडियो को यहाँ पे इनपुट किया और यहाँ पे साउंड थोड़ा सा आने लगा है। तो चलिए थोड़ा सा जो वॉल्यूम है उसको इंक्रीज करते हैं और देखते हैं। और यहाँ पे वॉल्यूम आ चुका है और आप देख सकते हो साउंड उतना ज़्यादा नहीं है, और मैं वैसे भी ये बाहर पर शूट कर रहा हूँ तो उतना ज़्यादा आपको साउंड महसूस नहीं होगा। तो चलिए आज के लिए वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अगर इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर सकते हो। आज के लिए इतना ही, बाय।